राम राम सब भाइयों को। ये भैया थोड़ा जल्दी आ गए फार्म पे। अभी सूर्य देवता अभी छिपे नहीं है। और ये आपको दिखाता हूँ, देखो कितने पक्षी यहाँ कैसे कैसे पेड़ों पे बैठे हैं, बोल रहे हैं। ये भी अपनी भाषा में कुछ बात करते हैं। ये अपनी भाषा में कुछ बात करते हैं भाई। इनकी भाषा भी समझनी पड़ेगी। ये देखो बिल्कुल तुम्हें पेड़ों के नीचे लेके जाता हूँ जहाँ ये पक्षी बात कर रहे हैं। ये लेके जा रहा हूँ तुम्हें, सीढ़ियों से नीचे लेके जा रहा हूँ। ये बिल्कुल जंगल के बीच में आ गया, आप ये समझ लो। चुपचाप पेड़ के पास छिप के तुम्हें दिखाऊंगा। ये देखो ये देखो, आवाज़ आ रही होगी तुम्हें डिफरेंट डिफरेंट। कितने सारे पेड़ लड़ाइयाँ कर रहे हैं, अपने आपस में कुछ कर रहे होंगे। ये देखो वहाँ पे कर रहे हैं लड़ाइयाँ हो रही हैं इनकी पक्षियों की कुछ। ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो। ये इनके घर है, यहाँ पे इनका भी कब्जा चलता है। इधर कब्जा कर लिया, उधर कर लिया। ये देखो ये बैठे पैरट्स बहुत ज़्यादा। ये नेचुरल आवाज़ है, आपको नेचुरल आवाज़ सुना रहा हूँ पक्षियों की। ये देखो ये कोई नया पक्षी है, देखो किस तरीके का है, कितनी बड़ी बड़ी। देखो ये ऐसे बोलता है। ये कुछ अलग ही तरीके का पक्षी है। बहुत लंबी इसकी वो है, बैक बहुत लंबी इसकी, टेल बहुत लंबी है। ये देखो ये देखो ये कुछ और ही तरीके के पक्षी हैं। ये पैरट्स हैं, कुछ पक्षी हैं कुछ और तरीके के। देखो ये रही, देखो ये वो गया उड़ के वहाँ पे। चुपचाप चलते हैं यहाँ से, इनको फिर कर लेने दो अपना इंजॉय पक्षियों को। ये समझ लो कि बिल्कुल जंगल में आप आ गए हो। ये पेड़ देखो कितने बड़े बड़े पेड़ हैं। ये वो पेड़ हैं जो मसूरी देहरादून में मिलते हैं। काफ़ी बड़े बड़े पेड़ हैं, बहुत ही सुंदर, बहुत ही पीसफुल। बड़ा मन लगता है, चुपचाप बैठे रहो और इनकी बातें सुनते रहो पक्षियों की। बड़ा अच्छा लगता है भाई। ये आपको मैंने दिखाया अभी घुमा के। ये सारे पेड़ इस फार्म की शोभा बढ़ाते हैं भाई। मेरे को एक माइक लेना पड़ेगा, फिर धीरे बोलूँगा तो भी आवाज़ उसमें क्लियर आएगी। रोजी आजा। दुनिया डिफरेंट टाइप की स्पैरोज। और ये भाई काम अभी चल ही रहा है। चले भाई जी, चलो ठीक है सब भाइयों, गुड बाय। अभी एक इनविटेशन पे जा रहे हैं हम, फिर उसके बाद आके कुछ वीडियो बनाएंगे।